वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू द ब्रांड न्यू ब्लॉग। आज हम वापस से मिल गए हैं नए ब्लॉग में। आपको मैं आज अपने सारे टॉयज़ दिखाऊंगा। मेरे भाई और मेरे टॉयज़ सारे हैं। अब मैंने वो अपना ना एक टॉय ढूंढना था, मुझे मिला नहीं तो मैंने सारा सामान बाहर निकाल दिया। अब अंदर रखने के अंदर हालत टाइट हो गई है। रखूँ तो रखूँ कैसे? आप खुद ही देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं कितना सारा है। ये देखिए इतना सारा सामान ये मैं रख लूँगा। ये तो अभी कुछ भी नहीं, इससे भी ज़्यादा है। आज तो फिर का तो नीचे गिर गया बेड के। अब अभी हमने रखना है ये भी आधा भी इसके अंदर है। इसके अंदर कुछ, इसके अंदर भी थोड़ा सा है, उसके अंदर भी है अभी। चलो फिर हम रखना है इसको, जल्दी से स्टार्ट करते हैं, फिर ही जल्दी जल्दी काम फिनिश होगा। चलो रखें। ये हम स्मार्ट बोर्ड इसको यहाँ पे रखते हैं, ये गाड़ी को यहाँ रखते हैं, इसको यहाँ रखते हैं। अच्छा तो गाइस हमने 1-10 पूरा कर लिया है। अब सेकंड की बारी है। ये देखें 1-10 पूरा हमने कर लिया। इसको बंद करते हैं। अब इसकी बारी है, इसको रखना स्टार्ट करते हैं। गाइस हमारे पास 3-3 लाइटें हैं, लेकिन ख़राब हो चुकी हैं, लेकिन फिर भी मैं इसको अंदर रखूँगा। गाइस तो हमारा सेकंड दराज पे पूरा बन के तैयार हो चुका है। अब चार दराज की बारी है, पहले इसको देख लेते हैं। ये हमने पूरा कर लिया दराज, तो देख हमने ये पूरा कर लिया दराज। अब इससे दराज की बारी है। इसके लिए अभी इतना थोड़ा सा बहुत और सामान पड़ा हुआ जो सबके नीचे रखना स्टार्ट करते हैं। एक बारी एक और स्मार्ट वॉच रह गया, इसको भी इसके अंदर फेंको। ये क्या बाहर गिर गया, ये वापस चल। अब हम ये थोड़ी बहुत चीज़ें छोटी मोटी, इनको अब हम इस बैग के अंदर फेंकेंगे। ये अच्छा तो हमने गाइस ये पूरा बैग एक फुल कर लिया है खिलौनों का। अब इसको हम इसके अंदर रखते हैं। हमारी लास्ट फाइनल चीज़ लूडो, ये भी हो गया सारा हमने क्लीन अप कर लिया। अब मम्मा मुझे खुश होंगी। बाय बाय। आई होप कि आज का व्लॉग आपको पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें, मैंने बहुत सारी वीडियोस डाली हैं। आप मुझे ज़्यादा सपोर्ट करें। कमेंट में आपको व्लॉग कितना अच्छा लगा तो मुझे आप कमेंट में बताएं। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। ओके टेक केयर, टाटा।